दोस्तों, इस पेड़ से आज भी आती भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी की आवाज। मथुरा से करीब 45 किलोमीटर दूर स्थित मांड क्षेत्र का बंसी वट एक ऐसा स्थान है जहां भगवान श्री कृष्ण अपनी गाय चराने जाते थे। यहां पर स्थित वट वृक्ष से आज भी भगवान श्री कृष्ण की मुरली की मधुर धुन सुनाई देती है। गाय को बुलाने के लिए वे एक पेड़ पर बैठकर बांसुरी बजाते थे। यह वृक्ष देखने में सामान्य वृक्षों की तरह ही है, लेकिन जब इस वृक्ष को कान लगाकर ध्यान से सुना जाता है तब इसमें से बांसुरी की आवाज सुनाई देती है। इसी पेड़ पर बैठकर भगवान श्री कृष्ण बांसुरी बजाते थे, इसलिए इस पेड़ में दिव्य ऊर्जा उत्पन्न हुई है। इसी वजह से आज भी इस पेड़ से वही बांसुरी की मधुर तान सुनाई देती है। इस वट वृक्ष को कई बार मशीनों के द्वारा भी जांच कराई गई है। ऊर्जा मापक यंत्रों के अनुसार भी यह बात सामने आई है कि इस वट वृक्ष में आज भी वो ऊर्जा है जिस कारण आज भी इसमें से बांसुरी की आवाज आती है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण के लिए हमारे कमेंट्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें।